राधे राधे कृष्ण। तो कहना चाहूंगा कि शीशा टूटे आवाज आए, शीशा टूटे आवाज आए और दिल टूटे आवाज ना आए। और अगर सांप डसे तो दोस्त बचाए, सांप डसे तो दोस्त बचाए, और जब दोस्त डसे फिर कौन बचाए। कहना है कि अपनों से तो गैर ही अच्छे, भैया अपनों से तो गैर ही अच्छे, क्योंकि घर का वेदी लंका। श्री राधा।